सो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से हमारे नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ही कमाल के होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। अरे और असल भैया, अरे धक्का जरा तेज मारना यार, मजा सा ना आ रहा। अरे तेज मारो यार, जैसे तुम बल्ले में जान लगाते हो ऐसी जान यहाँ लगा दो। अरे हमें आसमान में उड़ना है भैया। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आपने देख ही लिया कि आज की वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं। बिल्कुल इसी तरह का साउंड इफेक्ट आपको मिलेगा, वो भी नो कॉपीराइट फ्री। कहां से आपको मिलेगा, कैसे मिलेगा, कैसे आप डाउनलोड करेंगे, कैसे अपने वीडियो में यूज करेंगे, सारी बात हम इस वीडियो में आपका क्लियर कर देंगे। सो गाइज, इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि इस तरह की नई नई वीडियो आप लोगों को मिलती रहेगी। तो गाइज, सबसे पहले मैं ये बता दूं कि कल एक भाई ने हमें कमेंट करके बताया कि भाई हमें बैकग्राउंड साउंड इफेक्ट म्यूजिक का एक वीडियो बनाकर दीजिए। तो मैंने एक उसे वीडियो बनाकर दिया, तो वो बोला कि ऐसी वीडियो हमें नहीं चाहिए, ऐसा साउंड इफेक्ट हमें नहीं चाहिए। हमें चाहिए जो फन्नी यारी 2.0 करके जो चैनल है, अभी 1-2 हफ्ते में उसका चैनल मोनेटाइज हो गया। आज के समय में ये कार्टून वीडियो इतना ज़्यादा मतलब वायरल चल रहा है, इतना ज़्यादा मतलब चल रहा है कि 1-2 हफ्ते में मोनेटाइज हो जा रहा है चैनल, अगर आप अच्छी तरह से बनाए तो वो भाई बोला कि बिल्कुल इसी तरह का हमें साउंड इफेक्ट चाहिए। जो इसके चैनल पे जो वीडियो है, आप खुद जाकर के इस चैनल पे, वो कमेंट करके बताया कि आप खुद इस चैनल पे जाइए और वीडियो को देखिए, और बिल्कुल हमें उसी तरह का चाहिए। सो गाइस, मैं आपके लिए, आपने देख ही लिया कि मैं आपके लिए बिल्कुल उसी तरह का साउंड इफेक्ट ला करके दिया हूं। सो गाइस, चलिए अब आपको बताते हैं कहां से डाउनलोड होगा, कैसे डाउनलोड होगा, और वो भी नो कॉपीराइट फ्री। सो गाइज, ये सब जानने के लिए चलिए हमारे मोबाइल स्क्रीन पे। सो फ्रेंड्स, ये रहा हमारे मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन। आप जैसे अपना फ़ोन ऑन करेंगे, ठीक है, उसके बाद आप अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र ओपन करेंगे। जैसे कि हम अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिए, आपके भी फ़ोन में जो भी ब्राउज़र होगा आप ब्राउज़र ओपन करिएगा, ठीक है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद URL में सर्च मारना है इंडियन फनी बैकग्राउंड म्यूजिक। क्या? इंडियन फनी बैकग्राउंड म्यूजिक, ठीक है, सर्च मारना है। उसके बाद डायरेक्ट देख लीजिए आपके मतलब हमारे फ़ोन में किस तरह का मतलब इंटरफेस खुल गया है। आपके फ़ोन में बिल्कुल इसी तरह का इंटरफेस खुल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम आपको प्ले करके दिखाते हैं कि हाँ क्या क्या है, ठीक है। आपको हम प्ले करके सुना दें। No, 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 no. No, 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 no. I owed him up. फ्रेंड्स, आप लोग देख ही सकते हैं कि कितना अच्छा इसमें म्यूजिक दिया हुआ है, ठीक है। आप मतलब यहाँ से उससे भी कहीं ज़्यादा बेस्ट आप म्यूजिक अपने वीडियो में लगा सकते हो। देख रहे हैं कितना अच्छा म्यूजिक दिया हुआ है। Pick up the phone, Mister. आप यहाँ से जो फनी यारी 2.0 करके जो चैनल है, जो यहाँ से मतलब अपना यूज करता है बैकग्राउंड म्यूजिक, आप यहाँ से भी उस तरह का देखिए आप कर सकते हैं। देख लीजिए। No, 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 no.
सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने देख लिया और सुन लिया, सारा चीज़ समझ लिया कि हाँ किस तरह का मतलब बैकग्राउंड, इसी तरह का बैकग्राउंड उस वीडियो में यूज होता है। आप जो उस वीडियो में बैकग्राउंड साउंड इफेक्ट जो यूज होता है, आप यहाँ से डाउनलोड करके, अब आपको हम डाउनलोड करके भी दिखा देते हैं। अब डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, ये जो डाउनलोड देख लीजिए आप, ये डाउनलोड दिया ना साइड में, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये डाउनलोड हो जाएगा, ये ऐड है। यहाँ से आप आराम से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए यहाँ पे लिखा है ना, डाउनलोड MP3 फॉर एंड्रॉयड, ठीक है। आपके पास आईफोन होगा, डाउनलोड MP4 फॉर आईफोन, ठीक है। तो आपको आईफोन और रिंगटोन के लिए तो नहीं करना है, ठीक है। एंड्रॉयड फ़ोन आपका है तो एंड्रॉयड फ़ोन के लिए आप यहाँ से क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। देखिए डाउनलोड हो गया। अब यहाँ से ओपन करके, ठीक है, ओपन मैं करके आप लोगों को दिखा देता हूँ, आवाज़ भी सुना देता हूँ आप लोगों को। फ्रेंड्स, आप लोगों ने सुन लिया कि हाँ अच्छे से डाउनलोड हो जाएगा, आप अच्छे से ले जा करके इसको यूज कर सकते हैं और बिल्कुल नो कॉपीराइट फ्री है। सो फ्रेंड्स, सारी बात आपको समझ में आ गई होगी। एक बार मैं फिर से आप लोगों को बता दूं कि आपको URL में क्या सर्च करना है। आपको URL में सर्च करना है इंडियन फन। सो गाइज, मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, क्योंकि इसी तरह की नई नई वीडियो आप लोगों को मिलती रहेगी। आप अपने फ्रेंड को भी शेयर करना। और एक बात, अगर आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम होती है, अगर आप एक यूट्यूबर हैं, आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम होती है, आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम हमेशा आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करेंगे। और अगर आपको और भी किसी तरह की वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि हमें इस तरह की वीडियो चाहिए। हम जल्द से जल्द आप लोगों के साथ ला करके शेयर करता रहूँगा। सो गाइज, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।